अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास आया है सैमसंग A30। ये थोड़ा पुराना मॉडल है। कस्टमर ने किसी दुकान पे दिया, फिर उधर से बोर्ड प्रॉब्लम बोल के वापस कर दिया है। तो हमने चेक किया, चार्जिंग पे लगा के चेक किया, फिर फ़ोन खोल के देखा तो ये पूरा शील्ड सब निकाल के उसने हीट मार के देखा है, लेकिन ख़राब नहीं हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपको किसी का फ़ोन कुछ ख़राब है तो आप सीधा एक अच्छा टेक्नीशियन के पास दे दो, वरना क्या वो गर्म करके कुछ किया तो फिर आपको वापस नहीं कर सकता है। तो हमारे पास पूरे इक्विपमेंट्स अवेलेबल है। कुछ भी प्रॉब्लम है तो सही कर सकता है तो हम खुद सही कर सकता है। फिर स्पेयर पार्ट्स का अवेलेबिलिटी देखना पड़ेगा। तो अभी देखो ये फ़ोन हल्का सा गर्म होता है, लेकिन वो फाइन करने के लिए हमारे पास कैमरा होना चाहिए, थर्मल कैमरा होना चाहिए। तो अभी देखो हम कैमरा कंप्यूटर पे लगाया, ये गर्म हो रहा है, वो जिधर रेड डॉट दिख रहे हैं वो गर्म हो रहा है। तो वो कौन सा पोजीशन में देखने के लिए वही कैमरा ही चाहिए, दूसरा कोई हाल में सही नहीं आएगा। अभी देखो ये इधर जब रेड डॉट दिख रहे वो नेटवर्क सेक्शन में है, नेटवर्क आईसी का प्रॉब्लम है। तो हम वो आईसी निकालेगा, फिर शॉर्ट निकालेगा, तो बाद में वो फ़ोन चालू आएगा इंशाल्लाह। तो आपके पास किसी के पास कुछ फ़ोन ख़राब वगैरह कुछ है तो, यानी डाटा निकालने के खाली डाटा आपको चाहिए तो भी हमारे पास लेके आओ। हम एकदम बेस्ट प्राइस में आपको करके दिएगा। आपको कुछ भी प्रॉब्लम है हमारे पास कांटेक्ट करो। ये आईसी अभी तुम्हारा हम दूसरा फ़ोन से निकाल के लगा के वो नेटवर्क सही करके कस्टमर को दिया, कस्टमर भी हैप्पी हो गया।